Okay, good morning everyone. Sabko sup. Sabko sup sup. Good morning. Sup sup. There's a small shift. So instead of preaching in Hindi, I'm preaching in English because I don't have my English interpreter. अभी थोड़ा सा बदलाव हुआ है और अभी हमारे पास कोई सज्जू के पास कोई इंग्लिश में बोलने वाले नहीं थे इसलिए मैं हिंदी में बोलने के लिए. So brother Vibhanshu is going to interpret in Hindi for the first time. So just bear with him, forgive him if he makes mistakes. मैं पहली बार हिंदी ट्रांसलेशन करने जा रहा हूँ तो हो सकता है कई सारी गलतियाँ हो तो आप मेरा साथ दें. Yeah, so we come to the most important part of our service, and that's just looking into God's word, because we believe that it's God's word that that changes us, and as we walk in obedience in God's word, we receive and we enjoy God's blessing. अभी हम बहुत ही खास समय में पहुंच चुके हैं जहां हम परमेश्वर के वचन को सुनते हैं और ये हमारे लिए बहुत ही जरूरी है कि हम आज्ञाकारिता के साथ प्रभु के वचन में खुशी और आनंद के साथ आगे बढ़ें. Right, and if you've come here for the first time, we generally preach through the books of the Bible. So we prefer picking up a book and then going passage by passage. So that's how we prefer. And there are times when we do topical preaching. What we're doing right now is we've been going through the book of Philippians, and we're looking at the theme called the joy-filled life. अक्सर हम लोग बाइबल की कुछ खास पुस्तकों को उठा के उनको हम पढ़ते हैं और इन दिनों में हम फिलिपियों की पुस्तक से अध्ययन कर रहे हैं और जिसमें जिसका विषय है कि एक खुशी भरा जीवन. Right, and we are almost come to an end. So this is the last passage. So the last passage that's ending, and we're going to finish with the book of Philippians. अभी हम इस पुस्तक के आखिरी भाग में पहुंच चुके हैं और आज बिल्कुल आखिरी भाग है और इस तरीके से हम आज फिलिपियों के इस पत्री को आज खत्म करेंगे. Right, so if you have your Bibles, please turn with me to Philippians chapter 4, verse 14-23, and that's the passage that we're looking at today. आपके पास बाइबल है तो आप हमारे साथ निकाल सकते हैं फिलिपियों की पत्री उसका 4 अध्याय उसका 14 से हम 23 तक देखेंगे. Right, so I'll read in Hindi, English, and then brother will read in Hindi. It says, yet it was kind of you to share my trouble, and you Philippines yourself know that in the beginning of the gospel, when I left Macedonia, no church entered into partnership with me in giving and receiving. Except you only. Even in Thessalonica, you sent me help for my needs once and again. Not that I seek the gift, but I seek the fruit that increases to your credit. I have received full payment and more. I am well supplied, having received from Epaphroditus the gifts you sent. A fragrant offering, a sacrifice acceptable and pleasing to God. And my God will supply every need of yours according to his riches in glory in Christ Jesus. To our God and Father be glory forever and ever and ever. Amen. Greet every saint in Christ Jesus. The brothers who are with me greet you. All the saints greet you, especially those of Caesar's household. The grace of the Lord Jesus be with your spirit. हम फिलिपियों की पत्री उसका 4 अध्याय उसका 14 से 23 तक पढ़ेंगे. तो भी तुमने भला किया कि मेरे कलेश में मेरे सहभागी हुए थे फिलिपियों. तुम आप भी जानते हो कि सुसमाचार प्रचार के आरंभ में जब मैं मकीदुनिया से विदा हुआ तब तुम्हें छोड़ और किसी मंडली ने लेने देने के विषय में मेरी सहायता नहीं की. इसी प्रकार जब मैं थिस्सलुनीके में था तब भी तुमने मेरी घटी पूरी करने के लिए एक बार क्या वरन दो बार कुछ भेजा था. यह नहीं कि मैं दान चाहता हूँ परंतु मैं ऐसा फल चाहता हूँ जो तुम्हारे लाभ के लिए बढ़ता जाए. मेरे पास सब कुछ है वरन बहुतायत से भी है. जो वस्तुएं तुमने इफ्रुदितुस के हाथ से भेजी थी उन्हें पाकर मैं तृप्त हो गया हूँ. वह तो सुखदायक सुगंध ग्रहण करने योग्य बलिदान है जो परमेश्वर को भाता है. मेरा परमेश्वर भी अपने उस धन के अनुसार जो महिमा सहित मसीह यीशु में है तुम्हारी हर एक घटी को पूरी करेगा. हमारे परमेश्वर और पिता की महिमा युगानुयुग होती रहे. आमीन. हर एक पवित्र जन को जो यीशु मसीह में है नमस्कार कहो. जो भाई मेरे साथ हैं तुम्हें नमस्कार कहते हैं.
सब पवित्र लोग विशेष करके जो कैसर के घराने के हैं तुमको नमस्कार कहते हैं हमारे प्रभु यीशु मसीह का अनुग्रह तुम्हारी आत्मा के साथ रहे let's once again look to God in prayer and ask him to enable us to understand his word father we come to you and we thank you lord for this wonderful moment that you're giving us lord as we are looking into this passage lord as we are looking into lord this letter that Paul has written I pray that lord that we would learn something that would enrich our spirit that we would learn something about you that we would learn something about us father lord that lord that will help us to mature and grow in you lord and that's what we pray and we ask you lord that you would do that for us this morning Okay, so Paul is concluding his letter, and as he is concluding, he is thanking the church, Church of Philippi, thanking. Yeah. So, इस प्रकार से पॉलुस आज के इस भाग के द्वारा सारी चीजों का समापन करता है और फिलिपियों के गलिसिया के लिए. Right, and what is he thanking? He is just thanking and saying that in my trouble, when I was in trouble, there was no one who was partnering with me. There was no one to support, but. You guys, you church, this Church of Philippi, you guys were partners with me in giving and in receiving. और यहाँ पर पॉलुस धन्यवाद करता है फिलिपियों की कलीसिया का कि जब मैं बहुत ज़्यादा परेशानी में था तो कोई मेरे साथ नहीं था लेकिन फिलिपियों की कलीसिया तो मेरे साथ थी लेने और देने में मेरे साथ थी. Right in Paul's greatest need when he needed, right? So if you've been there, you know that Paul was in home arrest. He was in prison and. He was all alone. He was put there because of the gospel, and that's the situation that he is. And he gets this beautiful gift offering from the church, and he is excited, and he is just saying that in my greatest need, the church stood with him. Paulus उस समय बहुत परेशानी में था क्योंकि वो जेल में था, अकेला था, बंदी गृह में था, और इस तरीके से जब फिलिपियों की गलिसिया ने उसको मदद किया तो बहुत खुश हो गया राइट और ये एंड द हेल्प केम फ्रॉम दिस ब्रदर कॉल्ड इपाफ्रोडाइटिस हु वाज पार्ट ऑफ द चर्च नॉट अ वेरी यू नो नॉट अ लीडर ऑफ सच बट ही वाज अ नॉर्मल गाय इन द चर्च बट ही टुक रिस्क यू नो विद हिज लाइफ टू जस्ट टेक दैट गिफ्ट फ्रॉम द चर्च एंड देन ऑफर इट टू पॉल तो यहाँ पर हम एक व्यक्ति के बारे में इफ्रुदितुस के बारे में सुनते हैं जो कि बहुत जोखिम के साथ पॉलुस तक ये सारी चीजें पहुंचाता था वो कोई कलीसिया का अगुवा या कोई बड़ा आदमी नहीं था एक नॉर्मल इंसान था लेकिन वो लगातार पॉलुस के लिए जोखिम उठाता था राइट एंड वी आल्सो गेट टू नो व्हेन वी हियर पॉल्स लेटर दैट दिस इज नॉट द फर्स्ट टाइम द चर्च वाज हेल्पिंग द चर्च हैड हेल्प्ड हिम अर्लियर एज वेल यू नो इन सेवरल ओकेशन द चर्च हैज बीन अ ब्लेसिंग इन प्रोवाइडिंग फॉर पॉल तो इस तरीके से हम पॉलुस के पत्रों से ये नहीं देखते हैं कि ये पहली बार हुआ है लेकिन फिलिपियों की कलीसिया बार बार उसको मदद करती थी और उसको बढ़ने में And one unique thing that we see about Paul is just generally when we get a gift, we're so excited because we are so caught up with the gift, we forget who gave and all that. But Paul, he's like more than rejoicing that his needs are met. He is rejoicing. He's like, I'm rejoicing that the rejoicing for the increasing fruit that you are going to receive, from the Lord. He is rejoicing more for the gift that the church is going to receive for their giving heart. किसी से गिफ्ट लेते हैं तो हम भूल जाते हैं लेकिन यहाँ पौलुस हमें बार बार याद दिलाता है कि जब हम उपहार को लेते हैं तो जो उनको दे रहा है वो भी अपने लाइफ में आगे बढ़ रहे हैं अपने फलों में आगे बढ़ रहे हैं उसको पॉल जो कलीसिया है उनको उनकी उन्नति के बारे में सोचकर आनंद मना रहा है कि उनको दिया तो जो उन्नति होगा राइट सो हियर आर कपल ऑफ ऑब्जर्वेशंस यू नो दैट वी कैन मेक वन ऑफ द फर्स्ट ऑब्जर्वेशन इज वी डोंट नो व्हाट द गिफ्ट इज वी डोंट नो व्हेदर इट्स अ cash money that was given or there was supplies or food clothing we don't know exactly what the gift was hame yahan kuch cheeze dhyan dene ki baat hai ki gift wo kis tarike se bhijwate honge ho sakta hai wo paisa ho ho sakta hai kapde ho gift kya tha nahi pata hame yeah and the second thing but we also know in both the cases whether it's cash or whether it's supplies money was involved right so it required money for to buy the supplies or to give cash and it was collected from the church and church actually participated in contributing that so that Paul can be helped to chahe koi bhi tarika ho chahe wo paisa bhijwate ho chahe saman in sab ke liye paise ki zarurat to padegi aur is tarike se puri kalisya aapas mein us paise ko ikhatta karke aur usse saman khareed ke uske liye gift bhijwate hai right and then the third observation is for Epaphroditus to take such a huge risk You know, to carry the money, risk of his life,
And also for Paul to say that, you know what, this gift by receiving, I am well supplied. It gives a understanding that it costed a substantial amount. It was not a small amount. It might have been a really good amount for which, you know, they took all the trouble. और दूसरी खास बात हम इफ्रुदितुस के बारे में देखते हैं जो कि बहुत ही जोखिम के साथ लगातार इन सारे गिफ्ट को पहुंचाता था पौलुस तक और ये कोई छोटी एक रकम नहीं बल्कि पूरा पर्याप्त मात्रा में पौलुस तक ये सारी चीजें पहुंचाता था राइट एंड फॉर द चर्च टू कंट्रीब्यूट यू नो अ ह्यूज अमाउंट व्हिच मींस एवरी बिलीवर एवरी पर्सन इन द चर्च जेनरसली गेव You know, and therefore the church was able to collect a huge amount and give it and send it to Paul. So that's the other observation that we. दूसरा हम लोग यहाँ पर कलिसिया का कलिसिया जो एक साथ मिलके इकट्ठा कर रही है कोई छोटी रकम नहीं थी काफी एक बड़ी रकम में वो लोग इकट्ठा करते थे और इन सब में अच्छी बात है कि बहुत ही उदारता के साथ वो लोग दिया करते थे और कलिसिया का हर व्यक्ति बहुत ही उदारता के साथ इसको दिया करता था. Right, and since now we're talking about money and money is a very tricky subject. I mean. I don't know if you know that within gathering we often talk very less about money and you know we don't talk much about giving. It's also because of the culture and you know money, the views of money. But just because we don't talk about money or talk about giving doesn't mean that it's not important. It is important from God's word. Giving is very important. So there are some truths that I want to share with you that we need to know as a foundational things as we go ahead and look up about giving. तो जिस तरीके से हम देखते हैं कि पैसा थोड़ा सा जटिल विषय है जिसके बारे में बात करने में कई बार बहुत सारी सावधानियां हमें देखनी पड़ती हैं और खासकर हम गैदरिंग में इस बारे में ज्यादा बात नहीं करते हैं लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हम धन के विषय में बात ना करें या दान के विषय में बात ना करें क्योंकि जिस तरीके से हम मसीह में आगे बढ़ रहे हैं ये जरूर इन बातों को जानना हमारे लिए जरूरी है और इसलिए हम कुछ फाउंडेशनल सच्चाई आपको बताना चाहेंगे आगे बढ़ने से The first thing is, whenever a donation or an offering is asked by a church leader, remember, it is not because God needs our money. It's not that God ke paas paisa nahi hai. God needs our money and that's why the church leader is asking for money. हम जब भी दान या भेंट की बात करते हैं या कोई भी अगुवा जब इसकी बात करता है तो इसका मतलब ये नहीं है कि परमेश्वर को हमारे पैसे की जरूरत है and God doesn't even need money like the even the church you know the Bible says that God is Christ is building his church and he doesn't need so the church is not dependent on the money that people are offering you know God is self-sufficient and he needs no man's help to build his kingdom and his church that's foundation let's think that God doesn't need our money you know So there's a reason why, you know, then he is asking us to give. और हम देखते हैं कि परमेश्वर को हमारे पैसे की जरूरत, हमारे धन की जरूरत नहीं है। और जैसा बाइबल बताती है कि कलीसिया खुद यीशु मसीह की देह है। तो अगर परमेश्वर चाहता है, तो वो अपने तरफ से ही कलीसिया को बना सकता है और अपने राज्य को बढ़ा सकता है। Right? The second truth we need to know is, we might think of money as my money, your money, his money, you know, it's mine or not. But everything we have. It belongs to God. Everything. We can't even hold one rupee or one paisa with us. Right? We owe everything to God. तो इस और दूसरा एक मुख्य बात जिसको हमें जानना चाहिए वो ये है कि जो कुछ भी हमारे पास है वो सब कुछ परमेश्वर की ओर से भी है और हम एक पैसा भी अपने पास नहीं रख सकते हैं. Right? Not even our bodies. Belong to us. It's God's gift to us. So if we say, okay, किसका है ये पैसा मेरा है कि God का है? Ultimately, everything that we have belongs to God. So He has all the rights to say give it back, or He has all the rights to take it from us. सब कुछ परमेश्वर की ओर से दिया गया और परमेश्वर का पूरा अधिकार है कि वो हमसे कोई भी चीज ले सकता है, चाहे हमारा शरीर है, चाहे हमारे पास धन है, और हमारा जो भी हम खुद परमेश्वर के कर्जदार हैं इन सारी चीजों में राइट सो व्हेन गॉड व्हेन वी आर आस्क्ड टू गिव अ सर्टेन पोर्शन ऑफ द ब्लेसिंग दैट गॉड हैज गिवन गॉड इन हिज सॉवरेंटी इज प्रोटेक्टिंग आवर हार्ट इट्स प्रोटेक्टिंग आवर हार्ट फ्रॉम मेकिंग मनी एन आइडल तो जब हम आपसे इस चीज को बोलते हैं कि आपको परमेश्वर के लिए देना है तो ये परमेश्वर की बड़ी महानता का काम है कि वो हमारे हमारे हृदय को
बचाता है कि कहीं हम धन को एक मूर्ति की तरह एक प्रतिमा की तरह अपने दिल में तो नहीं बना रहे राइट एंड वी सी दैट इन मैथ्यू 6 वर्स 24 जीसस सेड नो वन कैन सर्व टू मास्टर्स फॉर ईदर ही विल हेट द वन एंड लव द अदर और ही विल बी डिवोटेड टू वन एंड डिस्पाइस द अदर यू कैन नॉट सर्व गॉड एंड मनी जैसा कि मत्ती 6 अध्याय उसके 24 पद में लिखा हुआ है कोई मनुष्य दो स्वामियों की सेवा नहीं कर सकता क्योंकि वह एक से बैर और दूसरे से प्रेम रखेगा या एक से मिला रहेगा और दूसरे को तुच्छ जानेगा तुम परमेश्वर और धन दोनों की सेवा नहीं कर सकते एंड देयरफॉर व्हेन वी आर आस्क्ड टू गिव यू नो वेदर एज एन ऑफरिंग टू द चर्च चर्च नीड्स और फॉर मिशंस और टू हेल्प अ ब्रदर और अ सिस्टर हाँ तो इसलिए जब हम इस विषय में आपको बोलते हैं कि आपको दान देना है भेंट देना है हो सकता है कलीसिया की जरूरतों के लिए हो सकता है परमेश्वर की सेवा के लिए हो सकता है किसी भाई बहन की मदद के लिए As we are giving, through our giving, God is testing our heart and He's also giving us an opportunity to dig deep and look into our hearts and see whether we've made money our idol and we've made money our God. Have we replaced God with money? Is what the opportunity He's giving us as He's asking us to give whatever we have. और जब भी हमारे पास एक देने का मौका आता है तो ये एक अच्छा मौका होता है कि हम अपने दिल को गहराई से झांके कि कहीं वहां पर हमने धन को तो एक मूर्ति की तरह नहीं बना लिया या परमेश्वर की जगह हमने धन को प्रथम स्थान दे रखा राइट इन आवर कॉन्टेक्स्ट व्हेन वी थिंक अबाउट आवर फ्यूचर यू नो डू वी ट्रस्ट इन गॉड दैट गॉड इज द वन हु इज गोइंग टू टेक केयर ऑफ और आई थिंक अबाउट आई ट्रस्ट इन माय बैंक बैलेंस माय सेविंग्स इन माय मनी आई सी पैसा है तो मेरा फ्यूचर एकदम सही है सो गॉड गिविंग अस एन अपॉर्चुनिटी टू टेस्ट आवर हार्ट वेदर आवर ट्रस्ट इज इन गॉड और आवर ट्रस्ट इज इन मनी और इसी तरीके से हम अपने भविष्य के बारे में अगर इस संदर्भ में देखें तो हम अपने भविष्य को किस नजरिए से देखते हैं क्या हमारा हम अपने भविष्य की सुरक्षा को धन के ऊपर लगाए हुए हैं या परमेश्वर के ऊपर लगाए हुए हैं एंड द अदर वेरी कॉमन वर्ड दैट पीपल यूज इन जॉब सिचुएशन इज सिक्योरिटी जॉब सिक्योरिटी सिक्योरिटी यू नो सो वी ऑफन लुक एट अ जॉब एंड आई वांट अ सिक्योर जॉब यू नो बिकॉज़ माय जॉब गिव्स मी अ स्टेबल इनकम बट द क्वेश्चन इज Where do you know, where do you see that your security comes from? Do you think your security is coming from that stable job that's giving you stable income? Or you think your security is coming from God, who is your provider? हम बार-बार इस विषय में सुनते हैं कि कैसे नौकरी एक बहुत ही अच्छी सुरक्षा है, एक अच्छी सुरक्षित जॉब हमारे पास होनी चाहिए लेकिन हम इस चीज को हमेशा भूल जाते हैं कि हमारी जो सुरक्षा है वो क्या हमारी नौकरी के ऊपर है या परमेश्वर के ऊपर सो देयरफॉर वी नीड टू रिमेंबर दैट अ मैन और अ वुमन हु गिव्स जेनरसली टू गॉड्स वर्क एग्जिबिट्स हिज हर ट्रस्ट इन गॉड एंड गॉड अलोन तो इस प्रकार से हम देखते हैं कि जो कोई भी परमेश्वर पर भरोसा रखता है देने में और खासकर उदारता से देने में तो वो इस चीज को दर्शाता है कि वो परमेश्वर पर अपना भरोसा रख रहा है राइट सेकंडली It's also a way in which God brings about a balance in the manner in which money and resources are equally distributed among His children according to their needs and necessities. और दूसरी तरफ हम ये देख सकते हैं कि इस तरीके से जब हम देते हैं तो परमेश्वर एक संतुलन एक बैलेंस बना के रखता है अपने सारे बच्चों के बीच में कि उनकी जरूरतों के हिसाब से सब में बराबर बढ़ सके राइट गॉड यूजेस ऑल काइंड्स ऑफ पीपल गॉड यूजेस ऑल काइंड्स ऑफ मिनिस्ट्रीज टू एक्सपैंड हिज ग्लोरी एंड इट इज द रिस्पांसिबिलिटी ऑफ एवरी चाइल्ड ऑफ गॉड टू जेनरसली पार्टिसिपेट इन व्हाटएवर मेजर गॉड आस्क अस टू गिव एंड दैट्स द रिस्पांसिबिलिटी दैट गॉड गिव्स अस और इस तरीके से और इस तरीके से जब परमेश्वर हर प्रकार के लोग और हर प्रकार की सेवकाई का इस्तेमाल करते हैं अपनी महिमा के लिए और अपने हर एक बच्चों से अपेक्षा करते हैं कि हम सब उसमें शामिल हो ताकि जो परमेश्वर हमसे देने के लिए कह रहा है हम दे ताकि वो संतुलन को वो कायम रख सके राइट सो हाउ डू वी नो दैट वी सी इन द ओल्ड टेस्टमेंट वी सी इन द ओल्ड टेस्टमेंट देयर इज अ लार्ज ग्रुप ऑफ पीपल कॉल्ड द लीवाइट्स और इस तरीके से हम पुराने नियम में एक समूह को देखते हैं और उस बड़े समूह का नाम हम लेवी बोलते हैं राइट द लीवाइट्स वर अ सर्टेन ग्रुप ऑफ पीपल हु वर कॉल्ड टू डू सर्टेन टास्क विद इन द टेंपल ऑफ गॉड एंड दे डिडंट गेट इन रिटर्न दे नेवर गॉट वेजेस दे जस्ट डिड दैट वॉलंटरली सर्विस यू नो और लेवियों के बारे में अगर हम जाने तो लेवी परमेश्वर के मंदिर में कुछ काम किया करते थे कुछ खास काम किया करते थे लेकिन उसके बदले में उनको कोई वेतन या कोई तनख्वाह नहीं मिलती एंड देयरफॉर वी सी व्हाट गॉड सेज इज गॉड सेज ओके नाउ लीवाइट्स आर कॉल्ड फॉर अ सर्टेन पर्पस
The others in the community, the other groups are now responsible to set apart 1/10 of whatever they're earning so that that can be used to support and provide the needs of this of the Levites. और इस तरीके से परमेश्वर ने एक योजना बनाई और उनको बोला कि बाकी जितने लोग हैं वो लोग अपने इनकम का अपनी आमदनी का दसवां हिस्सा निकाल के उन लेवियों के लिए दें जिससे कि उनकी जरूरतें And we see that in Numbers 18:21 where God says to the Levites, I have given every tithe in Israel for an inheritance in return for their service that they do, their service in the tent of meeting. 18:20. गिनती में गिनती की पुस्तक में 18 के 20 में 21 फिर मिलाप वाले तंबू की जो सेवा लेवी करते थे उसके बदले में उनको इजराइलियों का सब दशमांश उनका निज भाग करके देता हूं राइट एंड देयरफॉर इट इज अ मैंडेट इट इज अ कमांड फ्रॉम द लॉर्ड फॉर एवरी चाइल्ड ऑफ गॉड टू पार्टिसिपेट इन गॉड्स वर्क इन गिविंग इन गिविंग एंड पार्टिसिपेटिंग एंड गिविंग फॉर द किंगडम ऑफ गॉड गिविंग फॉर द एक्सटेंशन ऑफ द किंगडम ऑफ गॉड तो इस प्रकार से उस समय में यह परमेश्वर का एक आदेश था कि परमेश्वर के हर एक बच्चे अपने दिल से इस दशमांश को दें राइट सो एज वी आर टॉकिंग अबाउट गिविंग नाउ दिस इज द कॉन्टेक्स्ट आई हैव गिवन यू कॉन्टेक्स्ट नाउ एज वी आर टॉकिंग अबाउट द जॉय ऑफ गिविंग देयर आर थ्री रीजंस दैट वी कैन फाइंड इन आवर पैसेज टुडे दैट विल एनकरेज अस एज अ चर्च टू बी अ जेनरस गिवर एंड दैट्स व्हाट वी आर गोइंग टू लुक एट नंबर 1 हां तो जैसा कि हम लोग देख रहे हैं कि देने में क्या आनंद है और उदारता के साथ देने में क्या आनंद है हम इसके तीन मुख्य कारणों को देखने जा रहे हैं इन दिस वर्स ओके सो द फर्स्ट वन इज वी गिव बिकॉज गॉड फर्स्ट गिव हमें देना चाहिए क्योंकि परमेश्वर ने हमें पहले दिया है राइट सो इन वर्स 19 ही सेज माय गॉड एंड हाउ डज गॉड गिव ही सेज माय गॉड विल सप्लाई एवरी नीड ऑफ योर्स अकॉर्डिंग टू हिज रिचेस इन ग्लोरी इन क्राइस्ट जीसस जैसा कि 19 पद में लिखा हुआ है मेरा परमेश्वर भी अपने उस धन के अनुसार जो महिमा सहित मसीह यीशु में है तुम्हारी हर एक घटी को पूरी करेगा राइट सो व्हाट यू सी गॉड इज नॉट होल्डिंग बैक एनी गुड थिंग फ्रॉम अस और इससे हम देखते हैं कि परमेश्वर कोई भी अच्छी चीज हमसे दूर नहीं रखता है एंड इफ देयर इज अ डिले इन सीइंग योर प्रेयर्स बीन आंसर्ड इट इज ओनली फॉर आवर गुड बिकॉज़ ही नोज द राइट टाइम एंड एट द राइट टाइम ही विल नॉट विथहोल्ड द गुड थिंग्स दैट ही वांट्स टू गिव अस और अगर किसी भी चीज को हमें देरी से मिल रही है या देरी लग रही है तो हम इस चीज को जाने कि परमेश्वर सही वक्त और सही समय जानता है उसको देने के लिए राइट बट देन गॉड हैज ऑलरेडी गिवन द ग्रेटेस्ट गिफ्ट ऑफ ऑल टू अस राइट लाइक व्हाट इज इट हां तो इस तरीके से हम देखते हैं कि परमेश्वर ने पहले से ही हमारे लिए एक बहुत अनमोल तोहफा दे चुके हैं राइट इन क्राइस्ट इवन दो व्हेन वी सिन्ड अगेंस्ट गॉड इवन दो व्हाइल वी वर सिनर्स और मसीह में वो पहले ही हमें एक तोहफा दे चुके हैं कि जब हम पापी ही थे गॉड गेव कैन यू से गॉड गेव राइट गॉड गेव परमेश्वर ने हमें दिया हिज ओनली सन टू डाई फॉर अस सो दैट ही कैन सेव अस फ्रॉम इटर्नल डेथ और अपने एक लौते पुत्र को मरने के लिए हमारे लिए भेज दिया कि हम उस अनंत मृत्यु से बच जाएं इजंट दैट द बेस्ट गिफ्ट इजंट दैट द बेस्ट Ever did God hold back the best? He gave the best of all. क्या ये सबसे उत्तम gift, सबसे उत्तम उपहार हमारे लिए नहीं ठहरता है? So therefore, when we are asked to give, what we are supposed to do? We are supposed to give grateful. We are supposed to give from a grateful heart, thinking of remembering the generosity that God has showered on us. You know, and as we are grateful in our heart, as we are thankful for God has done, knowing that God has first given, we give generously to God's work, to God's children, to God's purpose. तो जब भी हमें देने के लिए बोला जाता है, तो हम पूरे उदारता के साथ परमेश्वर को दें। हम हमारे पास एक आभारी, एक हृदय होना चाहिए कि हाँ, परमेश्वर ने हमें दिया है, इसलिए हमें देना है पूरा आनंद के साथ। Right? And the so that's the first one, the first reason. We give because God first gave. The second is, we give to receive increasing fruit. Increasing fruit. We give to receive increasing fruit. बढ़ता हुआ फल के लिए हम देते हैं। हाँ, तो हमें देना चाहिए कि हम बढ़ते कि हम और भी ज़्यादा फलों में बढ़ सकें। हाँ, फल के लिए हम। Right? In verse 17, Paul writes, "Not that I seek the gift." Right? Paul very clear.
enough. Not that I'm seeking the gift, but I seek the fruit that increases in your credit. It affirms, as you read this word, affirms the fact that there is a reward. There is a reward that God gives to those who give generously. तो यहाँ पर जैसा 17 में कहता है, यह नहीं कि मैं दान चाहता हूँ, लेकिन वो इस चीज को प्रस्तुत करता है कि हमें उदारता के साथ ये वचन के द्वारा हमें ये पता चलता है कि हमारे देने का एक पुरस्कार है, एक फल है जो हम पा सकते हैं. There is a fruit that God like in Luke 6:38 Jesus said, "Give and it will be given to you. How? Good measure, pressed down, shaken together, running over, will be put into your lap. For with the measure you use, it will be measured back to you." जैसे कि लूका 6 अध्याय उसके 38 पद में लिखा हुआ है, दिया करो तो तुम्हें भी दिया जाएगा. लोग पूरा नाप दबा दबा कर और हिला हिला कर और उभरता हुआ तुम्हारी गोद में डालेंगे, क्योंकि जिस नाप से तुम नापते हो उसी नाप से तुम्हें भी नापा जाएगा. Right now, we need to be careful. So even when we think about the reward, you know, we need to be careful that when we talk about receiving return gifts from God, we need to be careful. हमें इस विषय में जब हम देने के विषय में बात करते हैं तो हमें बहुत इसमें ध्यान देने की बात है, बहुत ही ज्यादा सतर्क रहना है. We should always be careful not to give with wrong motivations and wrong expectations. और हमें इस बात में बहुत ज्यादा सतर्क रहना है कि हम परमेश्वर को किसी किन उम्मीदों के साथ और किन धारणाओं के साथ. A heart needs to be at the right place. If a heart is not at the right place, then others can take advantage of, you know, our giving. और अगर हमारा हृदय सही स्थिति में नहीं है देने की, तो दूसरे व्यक्ति इसका फायदा उठा सकते हैं. Right, a lot of people sometimes, you know, treat giving, you know, when they think about giving, they think as if when they give to the kingdom of God, when they give to ministries, they think as if they're investing in stock market. Right? ये ministry में आप दोगे तो बहुत ज़्यादा, ये इसमें सो सीड डालोगे तो बहुत ज़्यादा फल निकलेगा. हम ऐसे विचार से हम. हाँ, तो इस प्रकार से कई लोग एक गलत धारणा के साथ देते हैं और वो ये सोचते हैं कि परमेश्वर का राज एक स्टॉक मार्केट की तरह है जहां हम निवेश करेंगे और हमें बढ़िया लाभ होगा. फुल प्लानिंग के साथ एकदम सिस्टमैटिकली इन्वेस्ट करते हैं, हमको यहां पे डालना है सो दैट वी कैन गेट रिटर्न्स, यू नो. सो यू नो, वी डोंट ट्रीट गॉड दैट वे. दैट्स नॉट हाउ वी ट्रीट गॉड. दैट्स नॉट हाउ, व्हेन वी गिव, दैट्स नॉट द एक्सपेक्टेशन. दैट इज नॉट सपोज्ड टू बी आवर मोटिवेशन. और इस तरीके से लोग बहुत बहुत प्लानिंग और योजना के साथ सही जगह अपना निवेश करना कि वो कोशिश करते हैं, लेकिन ये गलत है और ये गलत प्रेरणा है और ये गलत धारणा है. हमें इस तरीके से नहीं करना चाहिए. And therefore we have to be careful, you know, we have to be careful when there are preachers, prosperity preachers who take that, if you sow in my ministry, you know, God will bless you with this and bless you with that. We have to be careful where our heart is. Are we doing that because we are, our motivations and attitudes are right, or is it wrong? और ये बहुत सतर्कता की बात है, क्योंकि बहुत सारे हम लोगों को ऐसे ऐसे वक्ता मिलेंगे जो समृद्धि और उन्नति के बारे में, संपन्नता के बारे में सिखाते हैं, लेकिन हम देखें अपने दिल को कि हम क्या सही स्थिति में है, क्या हमारा हृदय देने के लिए बिल्कुल उदारता के साथ देने के लिए तैयार है. And how can we guard our heart? We guard our heart, and it is important for us to, if you want to guard our heart, it's important that we are first plugged in. We have first plugged into a healthy gospel-centered church, that we, our hearts are in tune with God. That's the most important part. और इस तरीके से हम एक बढ़िया हृदय के साथ कैसे दे सकते हैं, इसके लिए बहुत जरूरी है कि हम एक ऐसे कलीसिया के साथ जुड़ें जो कि सुषमाचार केंद्रित हो. Right, yeah, it's one part where, you know, yeah, you need to be tuned with God, you need to know the gospel. So you'll say, I know the gospel, I know Jesus, but it's important that you become a part of a gospel-centered church that is helping you grow and mature in the things of God that matters to your soul, right? Your soul is important, right? And your soul, you need to be part of a community that is helping you grow and mature in your soul, allowing God to sanctify your heart and your mind. और इस प्रकार से हो सकता है कि हमें पता हो कि हाँ, हम सुषमाचार को जानते हैं, हमें बहुत कुछ पता है, लेकिन एक सुषमाचार केंद्रित कलीसिया के साथ जुड़ना इसलिए जरूरी है कि जो हमें लगातार हमारे आत्मिक जीवन में उन्नति के लिए, हमें परिपक्वता में आगे बढ़ने में मदद कर सके, और खासकर हमारे प्राण को, खासकर हमारी आत्मा को, परमेश्वर को ये एक मौका दे कि वो हमारे हृदय को बार बार शुद्ध कर सके. Right, and I'm not saying this because I'm thinking to myself that gathering is the only church. No, I'm saying
any church that is gospel, that helps you grow in the Lord. And what does it do? As you grow in the gospel, what the gospel does is the gospel destroys the idols of selfishness, boastfulness, and pride in us. You know, and it rectifies what is broken in our heart. और हम ये नहीं कह रहे हैं कि गैदरिंग ही केवल एक ऐसी कलीसिया है, लेकिन बहुत सारे ऐसी कलीसियाएं हैं जहां जो सुसमाचार केंद्रित हैं, और खासकर वहां पर सबसे इस तरह